तो ये मेरा ब्लूटूथ है, ये टूट चुका है, ये बिल्कुल काम नहीं कर रहा है, इससे कोई आवाज़ नहीं आ रही है। तो चलिए इसे हम लोग रिपेयर करते हैं। ये देखिए ओपन कर लिया गया है, इसका ब्लूटूथ काम नहीं कर रहा है, यहाँ पे कुछ दिखा रहा है, ये शायद उतर गया है। इसे रिपेयर करते हैं। देखिए इसमें समस्या है, इसको खोलने में। बहुत ही हार्ड लग रहा है इसे खोलने में। तो सावधानी के साथ इसे ओपन करना चाहिए, क्योंकि ये टूटने का डर होता है, इसलिए इसे बहुत ही बचा करके इसे ओपन किया है। ये देखिए अंदर की सारी मशीनें बाहर निकल गया है। चलिए चेक करते हैं इसे खोलने के लिए। ये देखिए एक हाथ तो चालू हो गया है, दूसरे का हाथ अलग हो गया है, तार दोनों जो है अलग हो चुका है, इसलिए ये काम नहीं कर पा रही है। चलिए इसे हम लोग रिपेयर करते हैं। इसे सोल्डिंग करते हैं। सोल्डिंग धीरे से इसको सोल्डिंग कर रही है, एक दूसरे से चिपका रही है।
बन गया। इसे हमने वो टेप से है ना इसे